हेलो एवरीवन। तो आज हम कॉस्ट अकाउंटिंग स्टार्ट करेंगे, जो कि बीकॉम फोर्थ सेमेस्टर का एक सब्जेक्ट है। ठीक, आपसे क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड होगा। ठीक, आपका पूरा क्वेश्चन आपको 150 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। ठीक, 150 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे और आपको कोई भी 75 क्वेश्चन उसमें से अटेम्प्ट कर लेंगे। राइट, तो आज हम इस सब्जेक्ट की स्टार्टिंग कर रहे हैं, दैट इज कॉस्ट अकाउंटिंग। कॉस्ट अकाउंटिंग कॉस्ट अकाउंटिंग बेसिकली, अगर इसका हम एक सिंपल मीनिंग समझें, खर्चा मतलब एक्सपेंसेस। मतलब अगर हम कोई भी गुड्स अगर हम प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें जो कॉस्ट आती है, कॉस्ट का मतलब है कि उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बनाने में हमें रॉ मटेरियल चाहिए होगा। ठीक, रॉ मटेरियल चाहिए और ये रॉ मटेरियल वर्क इन प्रोसेस में आएगा। ठीक, वर्क इन प्रोग्रेस में आने के बाद ये फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होगा। तो अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि रॉ मटेरियल से वर्क इन प्रोग्रेस से फिनिश गुड्स। अब रॉ मटेरियल से फिनिश गुड्स यहाँ तक आने का जो खर्चा है, मतलब जो कॉस्ट है, इस चीज़ को असरटेन करना और रिकॉर्ड करना, प्रॉपर क्लासीफाइड करना, कंपेयर करना, फिर रिडक्शन करना, यही सारी चीज़ें, ऑडिट करना, यही सारी चीज़ें कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर की जाती है। जितना भी खर्चा आया है, जितनी भी कॉस्ट आई है, उसकी अकाउंटिंग करना, दैट इज कॉस्ट अकाउंटिंग। तो आई होप कि आप सभी को कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होता है इसका मतलब अच्छे से समझ आ रहा होगा। ठीक है, जैसे कॉस्ट पर यूनिट। अब कॉस्ट पर यूनिट कैसे हम फाइंड आउट करते हैं, इस चीज़ की बात करते हैं। कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलेगी? टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस। जितनी भी कॉस्ट इंकर हुई है वो और जितना भी यूनिट प्रोड्यूस्ड हुआ है वो, उसे डिवाइड कर देंगे तो हमें कॉस्ट पर यूनिट मिल जाएगी। राइट, तो अब हम डेफिनेशन देखेंगे कॉस्ट अकाउंटिंग की। तो कॉस्ट अकाउंटिंग की डेफिनेशन अकॉर्डिंग टू सीमा के अकॉर्डिंग मतलब चार्टेड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स। ठीक, इसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे डेफिनेशन ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग क्या कि कॉस्ट अकाउंटिंग इज द टेक्निक्स एंड प्रोसेस ऑफ असरटेनमेंट ऑफ कॉस्ट, असरटेनमेंट एंड कॉस्ट। तो ऐसी टेक्निक है, ऐसी प्रोसेस है जिससे हम क्या किया जाता है, कॉस्ट को असरटेन किया जाता है, कॉस्ट का पता लगाया जाता है। क्या किया जाता है? कॉस्ट का पता लगाया जाता है। जो खर्चा, जो पैसा किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में लगा है, उसका पता लगाया जाता है कि कौन सा खर्चा कहाँ लगा है, उसकी रिकॉर्डिंग करना, क्लासिफिकेशन करना, ये सारी चीज़ें कॉस्ट अकाउंटिंग में आती है, जो कि हमने पहले बात कर लिया। अब हम बात करेंगे कॉस्ट अकाउंटेंसी के बारे में, कॉस्टिंग के बारे में और कॉस्ट अकाउंटिंग के बारे में। ये सब के बारे में एक हम छोटा सा डिफरेंस देखने वाले हैं। ठीक, सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कॉस्ट अकाउंटेंसी में क्या होता है। जितनी भी मेथड्स होती हैं, जितनी भी टेक्निक्स होती हैं, वो सारी ही मेथड्स हो गए, टेक्निक्स हो गए, और जितनी भी प्रोसेसेस होंगी वो अडॉप्टेड की जाती हैं कॉस्ट अकाउंटिंग में। जितनी भी टेक्निक्स है मेथड को अडॉप्ट किया जाता है। ठीक, और फिर क्या होता है कॉस्टिंग में क्या होता है कि असरटेनमेंट ऑफ कॉस्ट होता है। ठीक, इसमें जितनी भी मेथड टेक्निकल प्रोसेस अडॉप्ट की जाती है अकाउंटेंट के द्वारा। और फिर कॉस्टिंग में क्या होता है, असरटेनमेंट ऑफ कॉस्ट होता है। ठीक, तो कॉस्टिंग नहीं होता। वहीं अगर हम बात करें कॉस्ट अकाउंटिंग की, तो कॉस्ट अकाउंटिंग में रिकॉर्डिंग होती है किसकी? बिल्कुल आप बता सकते हैं किसकी होती है, कॉस्ट की रिकॉर्डिंग। बेसिकली हम कॉस्ट अकाउंटिंग सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। अगर हम स्कोप की बात करें तो कॉस्ट अकाउंटिंग का स्कोप जो है वो बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, वाइडर होता है। वहीं अगर हम कॉस्टिंग की स्कोप के बारे में बात करें तो इसका स्कोप जो है वो नैरो होता है। और कॉस्ट अकाउंटिंग की बात करें तो इसका स्कोप जो होता है नैरो देन कॉस्ट अकाउंटेंसी। राइट, कॉस्ट अकाउंटेंसी ये स्टार्टिंग पॉइंट होता है। कौन सा पॉइंट होता है? स्टार्टिंग पॉइंट होता है। वहीं कॉस्टिंग की बात करें तो कॉस्टिंग कब स्टार्ट होती है? जब अकाउंटेंसी इन्स होती है। ठीक, वहीं कॉस्ट अकाउंटिंग कब स्टार्ट होती है? जब कॉस्टिंग इन्स होती है। कॉस्ट अकाउंटेंसी किसके द्वारा की जाती है? जैसे कॉस्ट अकाउंटेंट हो गए और फिर मैनेजमेंट अकाउंटेंट हो। ठीक, और फिर कॉस्ट अकाउंटिंग किसके द्वारा की जाती है? कॉस्ट अकाउंटेंट के द्वारा। वही कॉस्ट अकाउंटिंग किसके द्वारा की जाती है? तो ये कॉस्ट क्लर्क जो होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। तो बेसिकली ये एक छोटा सा डिफरेंस था कॉस्ट अकाउंटेंसी, कॉस्टिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग के मिडिल। राइट, ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो है इसके बारे में थोड़ा बता देते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टूल होता है बिजनेसेस में फॉर डिसीजन मेकिंग के लिए। किसके लिए? डिसीजन मेकिंग के लिए। ठीक, एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राइट, तो हम नेचर की बात करने वाले हैं कॉस्ट अकाउंटिंग की। तो सबसे पहला नेचर होता है कि ये ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग है। तो एक ब्रांच जैसे मैनेजमेंट एक अकाउंटिंग है, कॉस्ट एक अकाउंटिंग है। ठीक, कॉस्ट अकाउंटिंग एक ब्रांच हो गई, फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो गई। इसी तरह एक ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग है। क्या है? ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग है। मैनेजमेंट अकाउंटिंग हमने जैसे बताया, मैनेजमेंट अकाउंटिंग, फाइनेंशियल अकाउंटिंग, ये सारी। वैसे ही हमारी एक कॉस्ट अकाउंटिंग एक ब्रांच है किसकी? अकाउंटिंग की। तो ये हो गया। दूसरा है उसी तरीके से एक ब्रांच ऑफ नॉलेज है। क्या है? ब्रांच ऑफ नॉलेज। ठीक, जैसे हमारा ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग की ब्रांच है, वैसे ही नॉलेज की भी एक ब्रांच है। क्या? कॉस्ट अकाउंटिंग। उसके बाद तीसरा पॉइंट, बोथ साइंस एंड आर्ट। ठीक, अब साइंस एंड आर्ट कैसे हुआ? ठीक, जैसे इसमें कुछ प्रिंसिपल्स होंगे, ठीक, कुछ मेथड्स, कुछ प्रोसेस, ठीक, कुछ टेक्निक्स, इन सबको अप्लाई करते हुए उसको इफिशिएंट तरीके से लागू करना, ये क्या कहलाता है? आर्ट कहलाता है। एक इफिशिएंट तरीके से उस कार्य को करना, किसी पर्टिकुलर कार्य को करना, जैसे कि इसमें कि कॉस्ट को असरटेन करना, क्लासिफाइड करना, रिकॉर्ड करना। ठीक, रिकॉर्ड करना किसके द्वारा? प्रिंसिपल्स के द्वारा, मेथड्स के द्वारा, टेक्निक्स के द्वारा। इन सबकी सहायता से क्लासिफाइड करना, सर्टेन करना, कंपेयर करना, ऑडिट करना, ये क्या कहलाता है? आर्ट। जब हम टेक्निक्स और मेथड का यूज करके किसी कॉस्ट को असरटेन करते हैं, क्लासिफाइड करते हैं, तो जो असरटेन क्लासिफाइड करते हैं ये आर्ट हो गया। फिर इन टेक्निक्स का
यूज करते हैं, इसे हम साइंस कहते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट बात, बेस्ड ऑन डबल एंट्री सिस्टम। किस पर बेस्ड कॉस्ट अकाउंटिंग? डबल एंट्री सिस्टम। आपको पता है हर एक एंट्रीज के दो पार्ट होते हैं, एक तो डेबिट, एक क्रेडिट, ठीक। तो डबल एंट्री सिस्टम तो ऑब्वियस बात है, ठीक। तो डबल एंट्री सिस्टम हो गई। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस इन नेचर है कॉस्ट अकाउंटिंग। जैसे कि आइडेंटिफाई करते हैं, कॉस्ट को क्या करते हैं? आइडेंटिफाई करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, क्लासिफाइड करते हैं, एनालिसिस करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, रिजल्ट निकालते हैं टूल्स एंड टेक्निक्स के द्वारा। तो ये सारे कैसे हैं? नेचर से कॉस्ट अकाउंटिंग। इसको की बात करेंगे, सबसे पहले क्लासिफाइड करेंगे, ठीक। जो कॉस्ट है उसको क्लासिफाइड करना, फिर उसके ग्रुप्स में क्लासिफाइड कर देने के बाद उसके बाद क्या किया जाता है? रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक। रिकॉर्ड करने के बाद एलोकेशन होता है, एलोकेशन मतलब फिर उसके बाद डिटर्मिनेशन ऑफ कॉस्ट होता है, फिर कंट्रोल ऑफ कॉस्ट होता है, फिर उसके बाद कंपैरिजन ऑफ कॉस्ट होता है, ठीक। फिर रिडक्शन ऑफ कॉस्ट, फिर उसके बाद कॉस्ट ऑडिट। यहाँ तक कॉस्ट अकाउंटिंग जो है, कॉस्ट अकाउंटिंग का स्कोप है। पहले उसको क्या किया जाता है? क्लासिफाइड किया जाता है, फिर उससे क्या किया? रिकॉर्डिंग किया जाता है। तो ये सारी चीज़ एक पर्टिकुलर ग्रुप में जो जिस ग्रुप से रिलेटेड है उसमें उसे क्लासिफाइड कर दिया, फिर उसको रिकॉर्ड कर लिया, ठीक। एलोकेट कर दिया, फिर उसके बाद क्या किया? डिटरमाइन कर दिया, फिर उसके बाद डिटरमाइन के कंपैरिजन से कि दो फॉर्म्स के बीच कॉस्ट का कंपैरिजन, ये कि फर्म ए है, फर्म बी है, इनके बीच कंपैरिजन, या फिर उसी फॉर्म के प्रीवियस रिकॉर्ड से कंपैरिजन करना, ठीक। उसके बाद क्या होगा? रिडक्शन। फिर उसके बाद कंपैरिजन करने के बाद जो रिजल्ट आए हैं, ठीक, रिजल्ट अगर पॉजिटिव है तो ठीक, अगर नेगेटिव है तो उसके बेसिस पे कॉस्ट क्या किया जाता है? रिडक्शन किया जाता है। फिर कॉस्ट का ये पूरा ऑडिट किया जाता है, जो पूरी ही प्रोसेस को एनालिसिस करता है, चेक करता है। तो ये बेसिकली स्कोप था कॉस्ट अकाउंटिंग का। ये कुछ क्वेश्चन है आपके लिए जिनको आपको करना है होमवर्क की। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, कॉस्ट अकाउंटिंग इज द अकाउंटिंग ऑफ, हमें ऑप्शन नहीं दिए हैं, आपको प्रयास करना है। कॉस्ट अकाउंटिंग इज द एसेंशियल टूल ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग इज द ब्रांच बेस्ड ऑन, किस पे बेस्ड है? कॉस्टिंग रिफर्स टू टेक्निक्स एंड प्रोसेस ऑफ, फिर स्कोप ऑफ कॉस्टिंग इज अकाउंटेंसी इन, देन आपको बताना है वाइडर स्कोप, किसका वाइडर स्कोप होता है? कॉस्ट पर यूनिट कैसे कैलकुलेट करते हैं? कॉस्ट अकाउंटिंग इज द ब्रांच ऑफ नॉलेज एंड, फिर कॉस्ट अकाउंटिंग सीमा स्टैंड फॉर। तो ये क्वेश्चन बेसिकली आपको करना है। सारे क्वेश्चन हमें थ्योरी में कवर करने की कोशिश की, ठीक है। बाकी कमेंट सेक्शन में आप लोग बताना इसका आंसर। ऑल द बेस्ट। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय। पेपर पैटर्न क्या होता है? कॉस्ट अकाउंटिंग हमने अच्छे से समझ लिया था, ठीक। डेफिनेशन को देखते हुए उसमें अकाउंटेंसी, कॉस्ट अकाउंटिंग, कॉस्टिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग के मिडिल हमने सबके हमने डिफरेंसेस भी देखे। फिर हमने नेचर देखी कॉस्ट अकाउंटिंग की, फिर उसके बाद हमने स्कोप देखी कॉस्ट अकाउंटिंग की, फिर हमने आपको कुछ क्वेश्चन दिए थे करने के लिए। चलिए आज उन क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पहले कॉस्ट अकाउंटिंग इज द कॉस्ट अकाउंटिंग इज द अकाउंटिंग ऑफ कॉस्ट, ठीक। फिर उसके बाद हम फिर दूसरा क्वेश्चन, कॉस्ट अकाउंटिंग इज इसेंशियल टूल ऑफ एमए मींस मैनेजमेंट अकाउंटिंग, राइट। तीसरा क्वेश्चन है, कॉस्ट अकाउंटिंग इज बेस्ड ऑन, किस पर बेस्ड है? डबल एंट्री सिस्टम पर। चौथा क्वेश्चन है कि कॉस्टिंग रिफर्स टू टेक्निक्स एंड प्रोसेस ऑफ असर्टेनमेंट ऑफ कॉस्ट, जो कि हमारी डेफिनेशन है, ठीक। स्कोप ऑफ कॉस्टिंग, हमने तीनों के कॉस्टिंग और कॉस्टिंग के मिडिल, कॉस्ट अकाउंटिंग के मिडिल और सेंसी के मिडिल हमने डिफरेंस देखा था। तो हमने देखा था जो कॉस्टिंग है इसका स्कोप कैसा होता है? नैरो स्कोप होता है, ठीक। अब कॉस्ट अकाउंटिंग में लिखा है कि कॉस्ट अकाउंटेंसी इन, हमने बताया था कि ये क्या होता है? कॉस्ट अकाउंटेंसी स्टार्टिंग पॉइंट होता है, जब ये इन होती है तो हमारी क्या स्टार्ट होती है? हमारी स्टार्ट होती है कॉस्टिंग, ठीक। उसके बाद हम बात करेंगे कि सेकंड क्वेश्चन वाइडर स्कोप किसका होता है? कॉस्ट अकाउंटेंसी का वाइडर स्कोप होता है। और फिर कॉस्ट पर यूनिट कैसे कैलकुलेट करते हैं? हमने आपको ये भी बताया था कि जितना भी टोटल कॉस्ट इंकर हुआ है और जितनी भी नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस हुई है उसे डिवाइड कर देंगे, दैट इज कॉस्ट पर यूनिट। 9 नंबर क्वेश्चन है कि कॉस्ट अकाउंटिंग इज द ब्रांच ऑफ नॉलेज एंड ब्रांच ऑफ अकाउंटिंग, अकाउंटिंग का भी ब्रांच है और नॉलेज का भी ब्रांच है। फिर हमने 10 क्वेश्चन दिया था कि CIMA स्टैंड फॉर, तो सी से हो गया चार्टेड, आई से हो गया इंस्टीट्यूट, एम से हो गया मैनेजमेंट और ए से हो गया अकाउंटेंट। तो चार्टेड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन हो गए, हमने डिस्कस किया, बहुत इजी क्वेश्चन थे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, राइट। अब हम देखने जा रहे हैं मेथड ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग। कॉस्ट अकाउंटिंग की क्या मेथड है, ठीक। तो इसमें बहुत सारी मेथड है, जैसे कि जॉब कॉस्टिंग हो गई, जॉब कॉस्टिंग, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग हो गई, बैच कॉस्टिंग, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, प्रोसेस कॉस्टिंग, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग और फिर हिस्टोरिकल कॉस्टिंग। तो ऐसे बहुत और सारी टेक्निक्स हैं जिनका हम आज की वीडियो में देखेंगे पूरा डिस्क्रिप्शन। मेथड्स ऑफ कॉस्टिंग, तो जैसे कि हमने बताया कि बहुत सारी मेथड्स होती हैं, तो हम एक एक देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे जॉब कॉस्टिंग के बारे में। इसकी जॉब देखिए कि जो जॉब कॉस्टिंग होती है वो कहाँ पे एप्लीकेबल होती है? जॉबिंग इंडस्ट्रीज के केस में, ठीक है। और फिर जो भी प्रोड्यूस करती है गुड्स अकॉर्डिंग, मतलब कस्टमर जो होता है उसकी नीड के अनुसार उसके अकॉर्डिंग ही वो प्रोडक्ट जो है वो मैन्युफैक्चर किया जाता है, ठीक। उसकी स्पेसिफिकेशन, ये टर्म यहाँ पे यूज हुआ, स्पेसिफिकेशन। तो कस्टमर के स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग जॉब कॉस्टिंग में गुड्स जो है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि इंडस्ट्रीज लाइक हो गई शिप बिल्डिंग, ठीक, इंजीनियरिंग वर्कशॉप एक्सेट्रा, ये इसके एग्जाम्पल है। और इस मेथड में क्या किया जाता है कि कॉस्ट कलेक्टेड, एक्यूमुलेटेड, असर्टेन्ड, और हर एक जॉब के लिए कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असर्टेन किया जाता है, और हर एक जॉब के लिए सेपरेटली, ठीक, सेपरेटली वर्ड ध्यान रखना कि हर एक जॉब, ठीक है, हर एक जॉब के लिए सेपरेटली क्या किया जाता है? कॉस्ट जो है वो कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है एंड असर्टेन। और इसमें क्या है कि जॉब कोड जो होते हैं वो प्रिपेयर किए जाते हैं फॉर ईच जॉब, हर एक जॉब के लिए क्या प्रिपेयर किया जाता है? जॉब कोड प्रिपेयर किया जाता है। तो बेसिकली जॉब कॉस्टिंग वहाँ पर एप्लीकेबल होती है जहाँ पर जॉबिंग इंडस्ट्री का केस होता है, ठीक। और फिर ये जॉब कॉस्टिंग में क्या होता है? कुछ कैसे प्रोड्यूस किए जाते हैं? कस्टमर के स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग प्रोड्यूस किए जाते हैं, जैसे कि शिप बिल्डिंग का कार्य हो गया, ठीक, इंजीनियरिंग वर्कशॉप का कार्य हो गया। और इस मेथड में कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, ठीक, एक्यूमुलेट किया जाता है और सर्टेन किया जाता है हर एक जॉब के लिए सेपरेटली। कैसे? हर एक जॉब के लिए सेपरेटली, ठीक। इस पर्पस के लिए क्या किया जाता है कि जॉब कोड जो होते हैं, जॉब कोड वो प्रिपेयर किए जाते हैं फॉर ईच जॉब, हर एक जॉब के लिए। तो ये आपको जॉब कॉस्टिंग आपको अच्छी से समझ में आई होगी। नाउ वी विल सी
कॉस्टिंग को हम किस नाम से जानते हैं? टर्मिनल कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं। किस कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं? टर्मिनल कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं। ये बात रखने की एमसीक्यू में पूछा जाता है कि कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग इज आल्सो नोन एज, तो आपको बताना है कि टर्मिनल कॉस्टिंग। और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग किस पर बेस्ड है? किसकी प्रिंसिपल पर बेस्ड है? जॉब कॉस्टिंग जो है मेथड, अभी हमने ये मेथड देखा, जॉब कॉस्टिंग के ही प्रिंसिपल पर बेस्ड है। फिर वही बात है कि इसका एम क्या है कि कलेक्ट करना, कॉस्ट को एक्यूमुलेट करना, असरटेन करना कॉस्ट को ईच कॉन्ट्रैक्ट के लिए। वहां पे क्या था कि ईच जॉब के लिए सेपरेटली, और यहाँ पर क्या हो गया? ईच कॉन्ट्रैक्ट सेपरेटली। ठीक, तो विद इन अ स्पेसिफाइड पीरियड, एक स्पेसिफाइड पीरियड में। ठीक, एज पर द टर्म ऑफ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ और एग्रीमेंट, कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट, बात वही होगी। ठीक, कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट एग्जीक्यूटेड बाय, किसके द्वारा? एग्जीक्यूटेड बाय द कॉन्ट्रैक्टर एंड कॉन्ट्रैक्टी। बात को ध्यान देना है कि कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी दोनों के द्वारा ही एग्जीक्यूट किया जाता है। ठीक, क्या एग्जीक्यूट किया जाता है? कॉन्ट्रैक्ट या फिर एग्रीमेंट। ठीक, दे आर जनरली कैरिड आउटसाइड द फैक्ट्री, हमेशा मतलब ये जनरली आउटसाइड ऑफ फैक्ट्री होते हैं। और इनका नॉर्मली जो पीरियड होता है, पीरियड कौन सा होता है? लॉन्ग टर्म पीरियड होता है। कौन सा? इनका पीरियड जो है वो लॉन्ग टर्म होता है, इस बात को ध्यान रखना है। और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग इज यूज्ड बाय, किसके द्वारा यूज किया जाता है? जैसे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो गए, मैकेनिकल इंजीनियर फॉर्म हो गए, जैसे कि बिल्डर्स, सिविल इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्टर्स हो गए। तो ये था कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में हमने क्या देखा कि इसे हम टर्मिनल कॉस्टिंग के नाम से भी जानते हैं। ठीक, फिर हमने देखा कि इस पर बेस्ड है, ये बेस्ड है जॉब कॉस्टिंग के प्रिंसिपल पर बेस्ड है। ठीक, और फिर हमने देखा कि कॉस्ट जो है इसमें कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है एंड असरटेन किया जाता है ईच जॉब के लिए, वो भी सेपरेटली। ठीक, और फिर एग्रीमेंट जो होता है, एग्रीमेंट या फिर कॉन्ट्रैक्ट, वो एग्जीक्यूट किसके द्वारा एग्जीक्यूट किया जाता है? कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा। ठीक, कॉन्ट्रैक्टर के द्वारा और कॉन्ट्रैक्टी के द्वारा, कॉन्ट्रैक्टर और कॉन्ट्रैक्टी दोनों के द्वारा ये जो एग्रीमेंट है उसे हम एग्जीक्यूट किया जाता है। और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में फिर जनरली ये आउटसाइड ऑफ फैक्ट्री होता है, हमने ये देखा कि आउटसाइड फैक्ट्री होता है। और फिर इनका जो पीरियड होता है, पीरियड लॉन्ग टर्म होता है। ठीक, पीरियड लॉन्ग टर्म होता है। और फिर हमने देखा कि ये किसके द्वारा यूज की जाती है? जैसे कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग फॉर्म्स हो गई। ठीक, और उसके बाद जो बिल्डर्स, सिविल इंजीनियरिंग कॉन्ट्रैक्टर्स हो गए, इन सब के द्वारा क्या कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग यूज। तो ये ब्रीफ इंट्रो था कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। तो आई होप कि आपको कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती है। राइट, नाउ अब हम देखेंगे बैच कॉस्टिंग। क्या देखेंगे? बैच कॉस्टिंग। बैच कॉस्टिंग क्या होता है? ये एक एक्सटेंशन है। क्या है एक्सटेंशन है? जॉब कॉस्टिंग। एक्सटेंशन का मतलब है कि ये एक प्रतीक है, सिंबल है। राइट, किसका प्रतीक है? जॉब कॉस्टिंग का, जॉब कॉस्टिंग का प्रतीक या सिंबल है। राइट, अब उसके बाद हम बात करते हैं, और ये ध्यान रखना है कि बैच कॉस्टिंग में यूनिट कैसे होते हैं? यूनिट आइडेंटिकल होते हैं बट इन डिफरेंट लॉट्स में। इन ये जो बैच कॉस्टिंग जो होती है उसकी जो यूनिट्स होती हैं वो डिफरेंट आइडेंटिकल होते हैं इन डिफरेंट लॉट्स में। ठीक, तो ये याद रखना एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। द अमाउंट ऑफ कॉस्ट एट्रीब्यूट टू ईच लॉट इन द बैच इज टेकन इनटू अकाउंट। ठीक, जो बैच है वो ट्रीट कैसे किया जाता है? ट्रीटेड एज जॉब। बैच जो है वो कैसे ट्रीट किया जाता है? जॉब। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पहले बोला गया है कि ये एक्सटेंशन है किसका? जॉब कॉस्टिंग का। ठीक, वैसे बताया कि लाइक जैसे कि जॉब कॉस्टिंग और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग, मतलब यहाँ भी कॉस्ट क्या किया जाता है? कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, सर्टेन किया जाता है, हर एक बैच के लिए वो भी सेपरेटली। अब इसमें देखते हैं कि जिसमें जो यूनिट कॉस्ट है या फिर एवरेज कॉस्ट है हर एक जॉब की कैसे कंप्यूट की जाती है? डिवाइडिंग बाय टोटल, जितनी भी टोटल कॉस्टिंग कर हुई है, और नंबर ऑफ यूनिट्स, जितने भी यूनिट्स। ठीक, और उसके बाद देखते हैं दिस टाइप ऑफ कॉस्टिंग सूटेड फॉर किसके लिए सुटेबल है? ठीक, जैसे कि फार्मा इंडस्ट्रीज हो गए, गवर्नमेंट इंडस्ट्रीज हो गए, और फिर कंटेंशियस इंडस्ट्रीज हो गए। तो इन सबके लिए क्या होता है? सुटेबल होता है बैच कॉस्टिंग। देखिए बैच कॉस्टिंग में हमने क्या देखा कि ये एक एक्सटेंशन है, किसका एक्सटेंशन है? जॉब कॉस्टिंग का। राइट, फिर हमने देखा कि जितने भी यूनिट्स होंगे, इसमें जितने भी यूनिट्स होंगे वो आइडेंटिकल होंगे बट डिफरेंट लॉट्स में। ठीक, प्रोडक्ट डिफरेंट लॉट्स में बनेगा, आइडेंटिकल होंगे लेकिन डिफरेंट लॉट्स में। ठीक, उसके बाद हमने देखा कि ये जो वर्ड है बैच, इसको कैसे ट्रीट किया जाता है? ट्रीटेड एज जॉब। ठीक, क्योंकि हमने पहले बताया था कि एक्सटेंशन है जॉब कॉस्टिंग का। ठीक, फिर हमने देखा था कि कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है सेपरेटली फॉर ईच बैच, हर एक बैच के लिए सेपरेटली। फिर हमने देखा था कि ये यूनिट कॉस्ट कैसे निकालते हैं? यूनिट कॉस्ट कैसे निकालते हैं? जो टोटल कॉस्ट होगी उसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस्ड। ठीक, उसके बाद हमने बात की थी कि जैसे कि फार्मा इंडस्ट्रीज हो गई। ठीक, फार्मा इंडस्ट्रीज हो गई। ठीक, और फिर गारमेंट्स की इंडस्ट्रीज हो गई, और फिर कन्वेंशन के इंडस्ट्रीज हो गए, वहाँ पे ये सुटेबल होती है बैच कॉस्टिंग। ठीक, और फिर मेडिसिन वगैरह में बैच कॉस्टिंग ही सुटेबल रहती है। तो ये तीन मेथड को हमने बहुत ही अच्छे तरीके। अब हम देखने वाले हैं प्रोसेस कॉस्टिंग। ठीक है, तो प्रोसेस कॉस्टिंग इज आल्सो नोन एज कंटिन्यूअस कॉस्टिंग। ध्यान रखना है कि प्रोसेस कॉस्टिंग इज आल्सो नोन एज कंटिन्यूअस कॉस्टिंग। इज अ मेथड वेयर undertaken a mass scale and on a continuous basis, and its aim to ascertain the cost of converting material into finished product. बेसिकली जो रॉ मटेरियल होता है, बेसिकली जो हमारा रॉ मटेरियल होता है उसे फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होने तक का जितना भी कॉस्ट आता है, जितनी भी कॉस्ट इनकर होती है, उसे हम कौन सी कॉस्टिंग में कंसीडर करते हैं? प्रोसेस कॉस्टिंग में कंसीडर करते हैं। ठीक है, तो वही चीज़ है कि इसमें कन्वर्ट किया जाता है, कन्वर्टिंग मटेरियल इनटू फिनिश प्रोडक्ट। तो हियर जो आर्टिकल है, ठीक है, जो आर्टिकल है बिफोर बिकमिंग फिनिश प्रोडक्ट। ठीक, अगर जब तक वो फिनिश प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं हो गया है, ठीक, हमारा ठीक फिनिश प्रोडक्ट हमारा बनेगा, तब तक जो हमारे पास है उसे हम कैसे ट्रीट करेंगे? ट्रीटेड एज रॉ मटेरियल। ठीक, तो उसके बाद हम बात करते हैं, और इस मेथड में कॉस्ट जो कलेक्ट किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है फॉर ईच प्रोसेस। ठीक, और कॉस्ट पर यूनिट जैसे में ऑब्टेन करना है तो कैसे करेंगे? टोटल प्रोसेस कॉस्ट कितनी? डिवाइडिंग टोटल प्रोसेस कॉस्ट बाय द कॉस्ट यूनिट कैसे करते हैं? डिवाइडिंग टोटल प्रोसेस कॉस्ट बाय द आउटपुट ऑफ द प्रोडक्ट। ठीक, तो दिस मेथड इज एप्लीकेबल इन केमिकल इंडस्ट्रीज। कहाँ? केमिकल इंडस्ट्रीज, और फिर जैसे पेपर इंडस्ट्रीज हो गए, सीमेंट इंडस्ट्रीज हो गए, ऑयल इंडस्ट्रीज हो गए, तो वहाँ पर ये मेथड एप्लीकेबल होता है। मतलब ये कॉस्टिंग मेथड दैट इज प्रोसेस कॉस्टिंग। राइट, ठीक है, कोई डिवीजन देखते हैं प्रोसेस कॉस्टिंग में। सबसे पहले हमने प्रोसेस कॉस्टिंग में देखा कि इसे किस इस प्रोसेस कॉस्टिंग को और कौन सी कॉस्ट करते हैं? कंटीन्यूअस कॉस्टिंग करते हैं। कौन सी कॉस्टिंग? कंटीन्यूअस कॉस्टिंग। फिर हमने देखा कि मटेरियल जो होता है वो फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होता है, और मटेरियल को फिनिश गुड तक जाने की जो कॉस्ट है, जाने की जो कॉस्ट है, जिसमें ये जो प्रोसेस हो रही है, इस प्रोसेस की कॉस्ट को फाइंड आउट करने को ही प्रोसेस कॉस्टिंग करते हैं। और जब तक ये फिनिश गुड में कन्वर्ट नहीं हो सकता, फिनिश गुड में
कन्वर्ट नहीं होता तब तक हम इसमें को हम रॉ मटेरियल कहेंगे। कैसे ट्रीट करेंगे? रॉ मटेरियल के फॉर्म में ट्रीट करेंगे, राइट। इसमें जो है प्रोसेस कॉस्टिंग में कॉस्ट जो है वो पहले से किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, ठीक, असरटेन किया जाता है फॉर ईच प्रोसेस के लिए, ठीक। फिर ये कहाँ यूज होती है मेथड? जैसे कि केमिकल इंडस्ट्रीज हो गई, ठीक, सीमेंट इंडस्ट्रीज हो गई, ऑयल इंडस्ट्रीज हो गई, पेपर इंडस्ट्रीज हो गई, तो यहाँ पर कौन सी मेथड कॉस्टिंग की यूज होती है? दैट इज प्रोसेस कॉस्टिंग, ठीक। और फिर कॉस्ट पर यूनिट निकालना है तो जितना भी टोटल प्रोसेस कॉस्ट हुई है डिवाइडेड बाय आउटपुट ऑफ द प्रोडक्ट, ठीक, आउटपुट ऑफ द प्रोडक्ट। तो इस तरीके से कुछ रिवीजन होगा प्रोसेस कॉस्टिंग का। अब हम देखते हैं सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग, ठीक, सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग। ये मेथड जो है वो अडॉप्टेड की जाती है व्हेन कंपनी एक सिंगल प्रोडक्ट, ओनली वन प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती है, ओनली वन प्रोडक्ट ऑन अ कॉन्टिन्यूअस बेसिस, किस बेसिस पे? कॉन्टिन्यूअस बेसिस पे। ये बात ध्यान रखना है कि एक सिंगल प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करती है किस कॉस्टिंग की मेथड में? सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग की मेथड में ऑन अ कंटिन्यूअस बेसिस। एंड व्हेन द यूनिट्स आर आइडेंटिकल, यूनिट्स कैसे होते हैं? आइडेंटिकल होते हैं एंड स्टैंडर्ड वंस, ठीक। फिर इसमें कॉस्ट पर यूनिट जो है वो कैसे निकालते हैं? जितना भी यूनिट ऑफ आउटपुट है एंड द कॉस्ट ऑफ ईच आइटम ऐसे निकल अंडर दिस मेथड क्या कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है एंड असरटेन किया जाता है होल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस होती है सभी प्रोसेस की कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है। कॉस्ट पर यूनिट इज ऑब्टेन्ड बाय डिवाइडिंग टोटल कॉस्ट, हमारी जितनी भी कॉस्ट हुई है उसे डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ यूनिट ऑफ आउटपुट, जितना भी आउटपुट प्रोड्यूस किया गया है उसकी यूनिट। किसके लिए सुटेबल है ये मेथड? इंडस्ट्रीज लाइक कंज्यूमर गुड्स, ठीक, कंज्यूमर गुड्स के लिए, ब्रिक वर्क्स के लिए एंड ऐसे बहुत सारी चीजें सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग सुटेबल है। तो कोई रिवीजन देखते हैं, ठीक। सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग में क्या होता है? ये मेथड वहां पर अडॉप्ट किया जाती है जहां पर ओनली वन प्रोडक्ट, ठीक, वन प्रोडक्ट जो है मैन्युफैक्चर होता है और कॉन्टिन्यूअस बेसिस पे, ठीक, कॉन्टिन्यूअस बेसिस पे ये ध्यान देंगे। और यूनिट्स कैसे होती है? यूनिट्स जो है आइडेंटिकल होती हैं एंड स्टैंडर्ड वंस होते हैं, ठीक, आइडेंटिकल एंड स्टैंडर्ड वंस होते हैं। और इसका जो कॉस्ट पर यूनिट है कैसे निकलता है? जितनी भी टोटल कॉस्ट इनकर हुई है और फिर डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस। अब ये मेथड कहाँ सुटेबल होती है? कंज्यूमर गुड्स जहाँ पर बनता है, ठीक, जैसे ब्रिक्स का वर्क हो गया, ठीक, ईंट का वर्क होगा, वहाँ पे इस मेथड का यूज किया जाता है, ठीक है। तो हमने सिंगल कॉस्टिंग और आउटपुट कॉस्टिंग की बात की है कि इसमें एक प्रोडक्ट जो है वो मैन्युफैक्चर होता है ओनली एक प्रोडक्ट को कॉन्टिन्यूअस बेसिस पे, ठीक, और इसके यूनिट आइडेंटिकल होते हैं और एक स्टैंडर्ड इसका बनता है, एक स्टैंडर्ड बनता है और यूनिट आइडेंटिकल होती है। बाकी सारी चीजें कुछ रिवीजन में देख ली है। नेक्स्ट इज ऑपरेशन कॉस्टिंग। ऑपरेशन कॉस्टिंग क्या है? ये एक डिटेल्ड एप्लीकेशन है। क्या है? एक डिटेल्ड एप्लीकेशन है प्रोसेस कॉस्टिंग का। किसका डिटेल्ड एप्लीकेशन? प्रोसेस कॉस्टिंग है। इस मेथड में क्या किया जाता है? कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है फॉर ईच ऑपरेशन के लिए इन द मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में सेपरेटली, राइट। और ऑपरेशन जो कॉस्टिंग होती है इसमें क्या इंश्योर किया जाता है कि हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी, क्या? हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी एंड कंट्रोल हो, ये चीज इंश्योर किया जाता है ऑपरेशन कॉस्टिंग में, ठीक। ये सुटेबल है इसके लिए इंडस्ट्रीज लाइक जैसे कि खिलौने वगैरह जहाँ पे टॉय मेकिंग, इंजीनियरिंग एक्सेट्रा, ठीक। तो नाउ एक रिवीजन, ठीक। ऑपरेशन कॉस्टिंग में हमने देखा कि ये क्या है? डिटेल्ड एप्लीकेशन है किसका? प्रोसेस कॉस्टिंग का, ठीक। फिर हमने देखा कि इसमें कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है फॉर ईच प्रोसेस नहीं फॉर ईच ऑपरेशन, क्योंकि क्या है? ऑपरेटिंग ऑपरेशन कॉस्टिंग है, इसलिए हर एक ऑपरेशन के लिए सेपरेटली पूरी होल मैन्युफैक्चरिंग की कॉस्ट जो है वो भी सेपरेटली असरटेन, एक्यूमुलेट और कलेक्ट की जाती है। और ऑपरेशन कॉस्टिंग में क्या होता है कि हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी एंड कंट्रोल जो है वो इंश्योर किया जाता है कि ये होना जरूरी है, ठीक। और फिर इस कहाँ पर सुटेबल होती है ऑपरेशन कॉस्टिंग? जहाँ पर जैसे कि टॉय मेकिंग और इंजीनियरिंग, ठीक। तो क्विक रिवीजन इज कंप्लीट। अब हम देखने वाले हैं ऑपरेशन पहले हमने क्या देखा? ऑपरेशन कॉस्टिंग। कौन सी कॉस्टिंग? ऑपरेशन कॉस्टिंग। अब हम ऑपरेटिंग कॉस्टिंग देखने जा रहे हैं। सन और टी, ऑपरेशन कॉस्टिंग, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग, ठीक। ऑपरेटिंग कॉस्टिंग देखते हैं किस नाम से जानते हैं? सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं, सर्विस कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं। ऑपरेशन कॉस्टिंग इज नोन एज सर्विस कॉस्टिंग, ठीक। तो इंडस्ट्री जहाँ पर सर्विस रेंड की जाती है और मैन्युफैक्चर नहीं होता है कोई भी फिजिकल आइटम का। एग्जांपल जैसे कि ट्रांसपोर्ट का कंपनी, जैसे ट्रांसपोर्ट कंपनी, रेलवे, होटल्स, ठीक, कैंटीन एक्सेट्रा। इसका एम क्या होता है कि असरटेन करना कॉस्ट जो सर्विस रेंड की गई है उसकी कॉस्ट को असरटेन करना, ठीक। तो कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकलती है? ऑपरेटिंग कॉस्टिंग में टोटल कॉस्ट कितना होगा तो डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ कॉस्ट यूनिट सिटी प्रोड्यूस में, जैसे कि नंबर ऑफ पेसेंजर्स हॉस्पिटल्स में होते हैं, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज और मेल्स होटल्स में, फिर उस नंबर ऑफ पैसेंजर किलोमीटर ट्रांसपोर्ट कंपनी में। तो कोई डिवीजन ये जो ऑपरेटिंग कॉस्टिंग है इसे हम किस नाम से जानते हैं? सर्विस कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं, ठीक। अब इसमें क्या होता है? यहाँ पे कोई भी गुड्स जो है वो मैन्युफैक्चर नहीं होता है, जहाँ पर सर्विस रेंड की जाती है और इस सर्विस की कॉस्ट जो है वो फाइंड की जाती है, ठीक। इसी की जो है वो कॉस्ट सर्विस की कॉस्ट कलेक्ट की जाती है, एक्यूमुलेट की जाती है और असरटेन की जाती है, ठीक। अब ये कहाँ पे यूज होती है? जैसे कि ट्रांसपोर्ट कंपनीज हो गए, ठीक, और रेलवेज हो गए, वहाँ पे होटल्स हो गए। अब हम देखते हैं डिपार्टमेंटल कॉस्टिंग। डिपार्टमेंटल कॉस्टिंग क्या होती है? ये मेथड होती है अंडरटेक्स द कंपेरेटिव एंड कंप्रहेंसिव स्टडी ऑफ आइडेंटिकल कॉस्ट। क्या करती है? अंडरटेक्स करती है कंप्रहेंसिव एंड कंपेरेटिव स्टडी ऑफ डिफरेंट कॉस्ट की कंपेरेंसिव स्टडी करता है, ठीक, फॉर डिफरेंट कॉस्ट सेंटर की या फिर डिपार्टमेंट। तो डिपार्टमेंटल कॉस्टिंग क्या होता है? बेसिकली जितने भी डिफरेंट डिपार्टमेंट हो गए या डिफरेंट कॉस्ट सेंटर में उनका जो है आइडेंटिकल कॉस्ट की स्टडी कंप्रहेंसिव स्टडी करता है। और इस मेथड में भी कॉस्ट कलेक्ट किया जाता है, एक्यूमुलेट किया जाता है, असरटेन किया जाता है ईच डिपार्टमेंट के लिए, ठीक। टू एवरी यूनिट टोटल कॉस्ट डिपार्टमेंट डिवाइड कर देंगे टोटल यूनिट जितनी भी प्रोड्यूस की गई, ठीक, इन दैट डिपार्टमेंट। और ये किसके लिए एप्लीकेबल है? ठीक, वेयर द कॉस्ट एज डिपार्टमेंट, ठीक, जहाँ पर डिपार्टमेंट और कॉस्ट सेंटर इज रिक्वायर्ड टू बी असरटेन, जहाँ पर रिक्वायर्ड हो असरटेन करना कॉस्ट, वहाँ पर ये मेथड एप्लीकेबल होता है, ठीक। तो कॉस्ट बेसिकली हमने डिपार्टमेंटल कॉस्टिंग ये भी देखा कि उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की आइडेंटिकल कॉस्ट की कंप्रहेंसिव स्टडी करता है, ठीक, कंप्रहेंसिव स्टडी करता है और वहाँ पर एप्लीकेबल होता है जहाँ पर कॉस्ट को असरटेन करना कॉस्ट सेंटर या फिर डिपार्टमेंट की कॉस्ट को असरटेन करना रिक्वायर होता है, ठीक। और फिर जैसे कि कॉस्ट पर यूनिट डिपार्टमेंटल कॉस्टिंग की निकाल सकते हैं जितना भी टोटल कॉस्टिंग करनी है, नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस, ठीक। तो ये सारी चीज़ें कंपोजिट यूनिट और मल्टीपल यूनिट, जैसे कि नाम से पता चल रहा है कि जहाँ पर मोर देन वन कॉस्टिंग मेथड इज अप्लाइड की जाती है असरटेनमेंट ऑफ कॉस्ट,
इसके लिए कॉस्ट को असरटेनमेंट करने के लिए मोर देन वन एक से अधिक कॉस्टिंग की मेथड को अप्लाई किया जाता है। दिस मेथड अडॉप्ट की जाती है उन इंडस्ट्रीज में वेयर नंबर्स ऑफ कंपोनेंट्स, जहाँ पर नंबर्स ऑफ कंपोनेंट पार्ट सेपरेटली प्रोड्यूस किए जाते हैं एंड सब्सिक्वेंटली असेंबल किए जाते हैं इन अ फाइनल कंटिन्यू कंपोजिट और मल्टीपल कॉस्टिंग वहाँ पे होता है, जहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के जो पार्ट्स हैं वो जो पार्ट है उन पार्ट को एक सेपरेटली उनको प्रोड्यूस किया जाता है। फिर वो पार्ट जो तैयार हो जाती है प्रोडक्ट को, तो उन सारे पार्ट को असेंबल किया जाता है सब्सिक्वेंटली असेंबल किया जाता है इनटू फाइनल प्रोडक्ट में, किसमें फाइनल प्रोडक्ट में। तो वही बात हो गई, इसमें ये लिखा है कि कंपोनेंट पार्ट आर सेपरेटली कैसे सेपरेटली प्रोड्यूस किए जाते हैं एंड सब्सिक्वेंटली असेंबल। तो बेसिकली कंपोजिट या फिर मल्टीपल कॉस्टिंग वही होती है जहाँ पर एक से अधिक कॉस्टिंग मेथड अप्लाई की जाती है किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में। जैसे कि एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, उसके कई पार्ट्स हैं, उन पार्ट को पहले सेपरेटली बनाया जाता है, फिर उन पार्ट को असेंबल किया जाता है फाइनल प्रोडक्ट में। ठीक, तो इसकी कॉस्ट को फाइंड आउट करना ये क्या कहलाता है, कंपोजिट और मल्टीपल कॉस्टिंग मेथड कहलाता है। ठीक, और उसके बाद हम फॉर्म कॉस्टिंग की बात करते हैं। तो फॉर्म कॉस्टिंग क्या है कि मेथड है असरटेनमेंट ऑफ कॉस्ट ऑफ फॉर्म प्रोडक्ट की। ठीक, तो फॉर्म कॉस्टिंग हेल्प करता है इंप्रूव द फॉर्मिंग प्रैक्टिस, किसकी इंप्रूव करता है फॉर्मिंग प्रैक्टिस टू रिड्यूस द कॉस्ट, जो की कॉस्ट को रिड्यूस करता है। और फिर क्या करता है असरटेन द प्रॉफिट, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिड्यूस करता है, असरटेन करता है प्रॉफिट को ऑन ईच लाइन ऑफ फॉर्मिंग एक्टिविटीज, हर एक लाइन पर फॉर्मिंग एक्टिविटीज की हर एक लाइन पर क्या कैलकुलेट करता है, असरटेन करता है प्रॉफिट एंड कॉस्ट ऑफ जो प्रोडक्शन है उसको रिड्यूस करता है। यही हमारी फॉर्म कॉस्टिंग। ठीक, ये ऑब्टेन की जाती है लोन फ्रॉम बैंक एंड फाइनेंशियल, इसमें क्या है लोन जो है वो ऑब्टेन की जाती है कहाँ से, एक बार फिर देखते हैं। लोन ऑब्टेन फ्रॉम बैंक एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन अंडर दिस मेथड कॉस्ट वही कॉस्ट असरटेन। तो टू टाइप्स ऑफ कॉस्टिंग, कौन सी टू टाइप्स ऑफ कॉस्टिंग है, एक तो है सबसे पहले हिस्टोरिकल कॉस्टिंग और दूसरी है कंटीन्यूअस कॉस्टिंग। बात करते हैं हिस्टोरिकल कॉस्टिंग वो कॉस्ट जिसे हम पास्ट कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं। इसमें क्या है कॉस्ट डिटरमाइन किए जाते हैं आफ्टर दे हैव इंकर्ड, उनके इंकर होने के बाद कॉस्ट को क्या किया जाता है, डिटरमाइन किया जाता है। एंड प्रोडक्शन कंप्लीट, जब प्रोडक्शन क्या होता है कंप्लीट हो जाता है और कॉस्ट इंकर हो जाती है, उसके बाद हम कॉस्ट को असरटेन करते हैं, डिटरमाइन करते हैं, दैट इज हिस्टोरिकल कॉस्टिंग। नाउ कंटीन्यूअस कॉस्टिंग वो कॉस्टिंग होती है जहाँ पर डिटरमाइन किया जाता है कॉस्ट को ड्यूरिंग कंटिन्यूअस ऑफ प्रोडक्शन प्रोसेस, प्रोडक्शन चल रहा है, कंटिन्यू हो रहा है प्रोडक्शन। ठीक, तो वहाँ कंटिन्यूअस बेसिस पे किया जाता है, साथ साथ प्रोडक्शन के हो रहा है, प्रोडक्शन के साथ कॉस्ट भी असरटेन की जा रही है। तो द कॉस्ट इज so determine are then the compare with the actual cost if any variance it is remedial measures are taken. This method is used ascertaining the cost and also for controlling the cost. समझ में, कंटीन्यूअस कॉस्टिंग मतलब कि प्रोडक्शन के साथ साथ कॉस्ट को असरटेन किया जाता है, जैसे कि प्रोडक्शन भी चला साथ ही साथ कॉस्ट को भी असरटेन किया जाता है, तो वही कंटीन्यूअस कॉस्टिंग हुई। तो यहाँ पे क्या किया जाता है और कौन को डिटरमाइन किया ही जाता है और साथ ही एक्चुअल से कंपेयर किया जाता है। एक्चुअल से कंपेयर करने के बाद जो भी उसमें वेरियंस होते हैं उनके लिए रिमेडियल मेजर के एक्शन किए जाते हैं, उनको फिर इंप्रूव किया जाता है। और ये यूज होता है फॉर, ये तो कॉस्ट इसमें असरटेनमेंट होती है, साथ ही इसमें कॉस्ट कंट्रोल भी होता है। ठीक, कॉस्ट कंट्रोलिंग पर भी जोड़ दिया जाता है कंटीन्यूअस कॉस्टिंग में। हिस्टोरिकल कॉस्टिंग फर्स्ट कॉस्टिंग के नाम से जानते हैं, डिटरमाइन होती है और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ प्रोडक्ट। ठीक, फॉर्म कॉस्टिंग जो कि क्या होता है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है उसको कम करता है और प्रॉफिट को असरटेन करता है ऑन ईच लाइन ऑफ फॉर्मिंग एक्टिविटीज। ठीक है, और लोन जो है ऑब्टेन किया जाता है बैंक से एंड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से। ठीक, फॉर्म कॉस्टिंग के लिए टू कॉस्टिंग थी, हिस्टोरिकल एंड कंटीन्यूअस कॉस्टिंग। तो आई होप आज हमारी पूरी मेथड्स ऑफ कॉस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। नाउ अब हम नेक्स्ट वीडियो में टेक्निक्स ऑफ कॉस्टिंग के बारे में देखेंगे। ठीक, एक टेक्निक्स के बारे में देखेंगे।